15 दिन में नजला जड़ से खत्म। ये देसी जड़ी बूटियों से दवाई तैयार है। अगर 15 दिन में नजला जड़ से खत्म ना हो तो दवाई वापिस और पैसे भी वापिस। देसी वैद्य इतना बड़ा दावा क्यों कर रहे हैं? नमस्कार जी, आपका स्वागत है। नमस्कार जी, आपके सभी दर्शकों को नमस्कार। ये पाउडर टाइप की दवाई है जी। नजला, खांसी, जुकाम, दमा, सांस की जिसको प्रॉब्लम है, चाहे 20 साल, 30 साल, 40 साल कितनी भी पुरानी प्रॉब्लम हो, उसका हम पहले दिन से रिजल्ट देंगे। और अगर 2 दिन में इसका फर्क नहीं दिखता है तो ये दवाई हमारी वापस दे दो। पाउडर टाइप की 15 दिन की दवाई आती है जिसकी कीमत 2500 रुपए है। अगर कोई आधी लेना चाहे तो इसकी आधी मिल जाएगी, उसकी कीमत 1300 रुपए है। और डाक कोरियर द्वारा पूरे देश में ये भेजी जाती है जी, 100% गारंटी के साथ। कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है? नहीं, हमारी किसी भी दवाई का साइड इफेक्ट नहीं है। आप ये और भी दवाइयां दिखा सकते हैं, हमारे पास 100+ दवाइयां हैं जिसका किसी का भी साइड इफेक्ट नहीं है। या लेडीज वाली दवाई कोई जेंट्स भी ले लेगा तो भी दिक्कत नहीं है जी, जेंट्स वाली लेडीज ले लेगी तो भी दिक्कत नहीं है जी। 100% गारंटी में दे रहे हैं। 2 दिन में अगर फर्क नहीं दिखता हमारी वापस दे दो जी।